यार दोस्तों, हम आ चुके हैं अभी ऋषिकेश रिवर राफ्टिंग के लिए शिवपुरी में इस वक्त। और यहाँ से 16 किलोमीटर की राइड होगी हमारी, जिसमें 9 रैपिड्स होंगे। और सारे लोग एक्साइटेड हो गया। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ भाई। तो कुछ इन्फॉर्मेशन और गाइडलाइंस मैं बता दूं यार कि सबसे पहले तो देखो, जो राफ्टिंग है वो एक टीम वर्क है। तो हमारी टीम सारी स्ट्रॉन्ग है, टीम वर्क है। और यहाँ पे सारी चीज़ें एक ऐसा टीम काम करना पड़ता है दोस्तों। तो जो भी गाइडलाइंस होंगी वो हमारे पायलट हमें दे देंगे, तो उन चीज़ों को फॉलो करना होगा हमें। तो गंगा जी के बारे में आपको बताता हूँ, ठीक है। सबसे सेफेस्ट, हाँ, गंगा जी जो है ना, ये फर्स्ट ट्रिप है, मैं राफ्टिंग पहली अच्छा हाँ, पहले मैं अपने नए मेंबर से मिला दूँ, ठीक है। हमारे साथ हैं नितेश, जो कि इस बार हमारे सिविल ट्रैवल मंत्रा के साथ ज्वाइन किया इन्होंने। तो नितेश, बताओगे कैसा रहा आपका कल का दिन, कल का और आज का? कल पूछिए मत, कल तो बहुत अच्छा रहा मेरा दिन, मज़ा आया, फुल इंजॉय। आज हम अजीत सर के वजह से मेरा फर्स्ट ईयर ट्रिप रहा, बहुत अच्छा रहा। और मैं आज राफ्टिंग करने जा रहा हूँ, राफ्टिंग को और मज़ा आएगा। अजीत सर, आपको बहुत बहुत धन्यवाद जो आप। थैंक यू सो मच। यूट्यूब वाले भैया, मैं भी तो जा रहा हूँ ना तुम्हारे साथ। मैं भी जा रहा हूँ भैया, जो है ना ये ना मुझे रास्ते में से पकड़ रहा है। हाँ, हमको भी। तो ये सुनील है, ये एक्टिंग कर रहा है। खैर, कल की नाइट हमारी बहुत अच्छी थी। और आज दोस्तों रिवर राफ्टिंग के लिए हम सारे तैयार हैं। इधर आओ यार, तो अभी देखो बहुत मज़ा आ रहा है। अभी हमने लाइफ जैकेट पहन लिया सभी लोगों ने, ठीक है। लाइफ जैकेट ओके हमारा। अब हम उतरेंगे और अपनी बिलोंगिंग्स वगैरह जो भी हमने एक बैग में रख दिया सारा। तो चलो यार, आ जाओ, सारे एक्साइटेड हो ना? बस चलो फिर।